मेरा नाम मानवी है। हम 2 बहनें और हमारा एक भाई था। काफी सालों से मेरा रिश्ता नहीं हो पा रहा था क्योंकि मेरे गाल पर एक निशान था। जो भी मुझे देखने आता है वह मेरे इस निशान की वजह से मेरे रिश्ते से इनकार करके चला जाता था। लेकिन अब मेरे माता पिता ने फैसला किया कि वह मेरी छोटी बहन की शादी कर देंगे क्योंकि मेरी उम्र 28 साल हो चुकी थी और मेरी छोटी बहन ज्यादा खूबसूरत थी, इसीलिए उसके रिश्ते आते रहते थे। मेरे माता पिता को लगता था कि कहीं ऐसा ना हो बड़ी बेटी के रिश्ते के चक्कर में छोटी बेटी की शादी की उम्र निकल जाए। मैंने भी अपने माता पिता को यही कहा था कि अब मेरे बारे में ना सोचे, जब मेरी किस्मत में मेरी शादी होगी तब हो जाएगी। अब आप मेरी छोटी बहन सुहानी के लिए रिश्ता तलाश कर ले और जल्द से जल्द उसकी शादी कर दे। मेरे माता पिता ने ऐसा ही किया। मेरी छोटी बहन सुहानी के लिए आज बहुत ही अच्छा और अमीर परिवार से रिश्ता आया था। लड़के वाले भी काफी अमीर लोग थे। उनके 4 बेटे थे, जिनमें से सबसे छोटे बेटे के लिए रिश्ता आया था। बाकी के 3 बड़े बेटे पहले से ही शादीशुदा थे और उनके घर में उनकी माँ भी रहती थी, जबकि पिता का देहांत हो चुका था। मेरी बहन सुहानी ने इस रिश्ते के लिए हाँ तो कह दिया था, लेकिन वह बहुत परेशान रहने लगी थी और हमेशा खोई खोई सी रहती थी। मेरी फैमिली में रिश्ते से इनकार करने की कोई गुंजाइश ही नहीं थी क्योंकि लड़के वाले बहुत अच्छे थे और उनके परिवार में किसी चीज की कोई कमी नहीं थी, इसलिए रिश्ते के लिए इनकार नहीं हो सकता था। अगर वह इनकार करती तब भी मेरे पापा मेरी बहन की शादी कहीं और करवा देते क्योंकि पहले से ही मेरे रिश्ते में काफी प्रॉब्लम्स आ रही थी। मेरे पापा नहीं चाहते थे कि अब छोटी बहन के रिश्तों में भी रुकावटें आ जाए। लेकिन अब सुहानी जरूरत से ज्यादा परेशान रहने लगी थी। मैं घर में सबसे बड़ी थी, मुझे अपने परिवार की सबसे ज्यादा फिक्र रहती थी। मैंने अपनी बहन से बार बार पूछा, लेकिन उसने मुझे अपने परेशान होने की कोई वजह नहीं बताई। देखते ही देखते शादी का दिन भी करीब आ गया था। शादी वाले दिन जब मैं अपनी बहन के कमरे में गई उसे जगाने के लिए कि आज उसकी शादी है, आज तो वह कम से कम जल्दी उठ जाए, मगर मैं हैरान रह गई थी कि बिस्तर पर तो कोई भी मौजूद नहीं था, बल्कि पूरे कमरे में मुझे सुहानी कहीं नजर नहीं आ रही थी। बेड पर चादर के अंदर तकियों को इस तरह रखा था जैसे हम समझे कि यहां पर सुहानी सो रही है। इसका मतलब वह रात के टाइम ही घर से भाग गई थी। शादी की सारी तैयारियां पूरी तरह से हो चुकी थीं और आज मेरी बहन की बारात आने वाली थी। लड़के वालों का फोन आया था कि वह लोग शाम के टाइम तक बारात लेकर हमारे घर पहुंच जाएंगे, लेकिन यहां पर तो दुल्हन ही गायब हो गई थी। मेरे पापा की सारे मोहल्ले में बहुत इज्जत थी क्योंकि हमारी फैमिली बहुत शरीफ थी। मेरे पापा को भगवान ने 2 बेटियां दी थीं, लेकिन फिर भी कभी उन्होंने अपनी बेटियों को बेटे से काम नहीं समझा था। जैसा बिहेवियर हमारे छोटे भाई के साथ होता था, वैसे ही हम दोनों बहनों के साथ भी किया जाता था। हम दोनों बहनों ने हमेशा अपने पिता की इज्जत रखी थी, लेकिन आज न जान मेरी बहन को क्या हो गया था और क्या सोचकर वह हमारे घर से भाग गई थी। वो हमारे लिए एक मैसेज छोड़कर गई थी जिसमें लिखा हुआ था वह अपनी पसंद के लड़के के साथ जा रही है। मेरे माता पिता बहुत परेशान हो गए थे। उन्होंने मुझसे कहा कि मैं दुल्हन बनकर मंडप में बैठ जाऊं, लेकिन अगर मैं यह कुर्बानी देने के लिए तैयार भी हो जाती तो क्या लड़के वाले इस बात के लिए मान जाते? वो लोग तो मेरी बहन को पसंद करके गए थे। फिलहाल मुझे अपने माता पिता की इज्जत रखनी थी, इसीलिए मैं उनके कहने पर दुल्हन बनकर मंडप में बैठ गई। जब तक बारात नहीं आई थी सब कुछ नॉर्मल था। फिर मेरी माँ ने लड़के की माँ को बुलाया। मेरी माँ और मैं उनको रो रो कर सारी बात बताई और उनके पैरों में गिर गई, कहने लगी, हमें माफ कर दो, हम बहुत मजबूर हैं, हमारी इज्जत रख लो, हमारी बड़ी बेटी से अपने बेटे की शादी कर दो, प्लीज मान जाओ, अगर बारात वापस चली गई तो हमारी बहुत बदनामी होगी। मेरी माँ रो रो कर उनको यह बात बता रही थी। मेरी बहन के सास बहुत ही शरीफ औरत थी। वो लोगों की इज्जत का बहुत ख्याल किया करती थी। उन्होंने मेरी माँ के कंधे पर हाथ रखा और कहने लगी, आप फिक्र मत करो, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। आपके साथ जो हुआ है आपकी बेटी ने किया है, इसमें आपका कोई कसूर नहीं है। हम आपकी बड़ी बेटी को अपने घर की बहू बना लेंगे और मैं अपने बेटे को अच्छी तरह से समझा दूंगी। उन्होंने उसी टाइम अपने बेटे को मंडप से उठाकर साइड में ले जाकर सारी बात समझा दी। फिलहाल जैसे तैसे मेरी शादी हो गई थी और मेरे माँ बाप की इज्जत बच गई थी।
और जल्दी जल्दी मेरी विदाई भी कर दी गई ताकि ज्यादा देर ना लगे और लोगों को बातें करने का मौका ना मिले। मेरे माता पिता ने उनका बहुत सम्मान किया कि उन लोगों ने हमारी इज्जत रख ली थी। मेरे पापा ने कहा कि हमारी बेटी आपका हमेशा ख्याल रखेगी। मैंने भी वादा किया था कि जिस औरत ने मेरे परिवार की इज्जत बचाई है, मैं हमेशा उसके साथ अच्छा बिहेव करूंगी। हालात जैसे भी हो, अपनी ससुराल में अच्छे से ही रहूंगी। मैं विदा होकर अपने ससुराल चली गई थी। मैं अपनी सास के सबसे छोटे बेटे की पत्नी बन गई थी और मेरी सास अपने छोटे बेटे से बहुत प्यार किया करती थी। उन्होंने कहा, तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। मेरी तीनों बड़ी बहुएं बहुत अजीब है। मैं उनको पसंद करके लाई थी, उनकी खूबसूरती देखकर, लेकिन मुझे नहीं पता था कि हमेशा खूबसूरती ही काम नहीं आती। शादी होने के बाद उन्होंने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया था। तुम अपनी जेठानियों की बातें एक कान से सुनकर दूसरे कान को निकाल देना। ये तुम्हारा अपना घर है और तुम इस घर को हमेशा अपना समझना। मैं भी बहुत परेशान थी, अपने माता पिता के लिए भी और अपनी बहन के लिए भी। ना जाने मेरी बहन किस हाल में होगी और उसने अपने इतने ज्यादा प्यार करने वाले माता पिता की इज्जत को किस तरह से मिट्टी में मिला दिया था। लेकिन अब मेरी जिंदगी शुरू हो गई थी। मैं इस शादी के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। मुझे क्या पता था कि आज मेरी बहन की जगह मेरी शादी हो जाएगी। मुझे लगा मेरी बहन खुद से ही भाग गई है और मुझे आग में झोंक गई है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वह तो बदकिस्मत थी जो इतने अच्छे ससुराल को लात मार के चली गई थी। चाहे वह किसी बड़े बंगले में भी गई हो, लेकिन यह बात उस लड़के के परिवार वाले कभी नहीं भूलेंगे कि वह उस घर में भाग कर गई है। कल को अगर भगवान ने उसे बेटी दे दी तो उसको सब यही कहेंगे कि तुम्हारी माँ अपने घर से भाग कर आई थी और उसने तुम्हारे पिता से लव मैरिज की थी। लेकिन घर से भाग जाने वाली लड़कियां इस बारे में सोचती ही नहीं है। इतनी सी बात इंसान क्यों नहीं समझता कि माता पिता हमारे लिए जो फैसला करते हैं वह फैसला बहुत बेहतर होता है। मेरी सास बहुत अच्छी औरत थी। कहते हैं कि जिसके दिल में भगवान बसते हैं वह इंसान बुरा नहीं हो सकता। बुरा इंसान हमेशा वही होता है जो भगवान को भूलकर बैठा होता है। मेरी सास सारा दिन भगवान के आगे हाथ जोड़कर प्रार्थना करती रहती थी और हमेशा पूजा पाठ में लगी रहती थी। मंदिर भी जाया करती थी। घर के मामलात में ज्यादा नहीं बोलती थी क्योंकि वह अपनी ही दुनिया में बिजी रहती थी। पता नहीं उनको देखकर मेरे दिल को एक सुकून सा आ जाता था। लेकिन इस घर में रहते हुए मैंने ये बात तो नोट की थी कि उनकी इस घर में कोई इज्जत नहीं है। वो अपने घर की बड़ी थी, लेकिन उनको कोई भी बड़ों वाली इज्जत नहीं देता था। घर का कोई भी काम उनसे पूछकर नहीं किया जाता था, यहां तक कि उनके बेटे उनके साथ बहुत बदतमीजी करते रहते थे। मेरी सास ब्लड प्रेशर की मरीज थी। कोई भी बेटा उनके खाने पीने का ख्याल नहीं रखता था और ना ही उनको डॉक्टर के पास लेकर जाता था। लेकिन आज मैंने घर में पुरिया बनाई थी। मैंने अपनी सास को कहा, आपके लिए तला हुआ खाना अच्छा नहीं है, मैं आपके लिए कुछ और बना देती हूं। उन्होंने कहा, नहीं, मुझे आदत नहीं है, जो बना है वही खा लूंगी। पुरिया खाने से मेरा बीपी कंट्रोल थोड़ी हो जाएगा। मुझे सब पता है, लेकिन मैं किसी पर बोझ नहीं बनना चाहती। मैंने कहा, मैं अलग से आपके लिए खाने का कुछ बना देता हूं, आप फिक्र मत करो, दूसरा खाना बनाने में ज्यादा देर नहीं लगेगी। और मैंने अपनी सास के लिए खाना बना दिया तो मुझे थोड़ी देर हो गई थी। मेरा पति भी घर आ चुका था। वह कमरे में चला गया, लेकिन मैं पीछे नहीं गई, जबकि उसने मुझसे कहा, जैसे ही मैं घर आ जाऊं तो तुम भी कमरे में आ जाया करो। मैंने कहा, मैं आपकी मां के लिए ही खाना बना रही थी, आपको इतना गुस्सा करने की क्या जरूरत है। मेरे पति ने उल्टा मुझ पर ही गुस्सा करना शुरू कर दिया। कहने लगा कि पिछले 1 घंटे से मैं घर आया हुआ हूं, तुम मुझसे पानी के लिए भी नहीं पूछ सकती? तुम्हें कम से कम मेरा ख्याल तो रखना चाहिए। चलो, मेरे लिए जाकर खाना लाओ। मैंने कहा, मैं तो आपकी मां की सेवा कर रही थी, कुछ गलत नहीं कर रही थी। आपको तो इस बात से खुश होना चाहिए। मेरे पति ने कहा कि कोई जरूरत नहीं है मेरी मां की सेवा करने की। घर में 3-3 भाभियां हैं, उनमें से एक भी मां की सेवा नहीं करती। अगर यह जिम्मेदारी तुम अपने सर लोगी तो फिर तुम्हें हमेशा ही यह सब कुछ करना पड़ेगा। तुम मेरे हिस्से का टाइम मेरी मां को दोगी तो मैं खुश नहीं रहूंगा। मैं हैरान थी अपने पति की बातें सुनकर। आखिरकार मेरी बूढ़ी सास की भी तो किसी को सेवा करनी चाहिए। मेरे पति ने कहा, तुम मेरी मां को छोड़ो, वह अपना ख्याल खुद रख सकती हैं। उनके पास बहुत पैसा था। मुझे इस बात पर अजीब लगा, लेकिन फिर भी मैं अपनी सास की सेवा करती थी।
क्योंकि मैं यह बात नहीं भूल सकती थी कि एक दिन उन्होंने हम पर बहुत बड़ा एहसान किया था। अगर उस टाइम वह इनकार कर देती और सब लोगों के सामने हंगामा मचा देती तो हमारी इज्जत सबके सामने बर्बाद हो जाती। मेरी ससुराल दूसरे शहर की थी, इसीलिए हमारे रिश्तेदारों या आस पड़ोस के लोगों को मेरी बहन के बारे में पता नहीं चला था। और यह भी नहीं पता था कि अपनी बहन की जगह विदा होकर मैं आ गई हूं। वह यही समझ रहे थे कि मेरी बहन विदा हो गई है और मैं अपनी जॉब के सिलसिले में दूसरे शहर चली गई हूं। मेरे माता पिता ने रिश्तेदारों और मोहल्ले वालों से भी कह दिया था कि मेरी बहन अपने पति के साथ उसकी नौकरी की वजह से विदेश में शिफ्ट हो गई है और मैं दूसरे शहर में बहुत अच्छी पोस्टिंग पर जॉब पर लग गई हूं और परमानेंट अपनी जॉब पर ही रहने वाली हूं। मैं काफ़ी पढ़ी लिखी थी और इसीलिए मेरी जॉब भी अच्छी जगह लग गई है। मेरे माता पिता अपनी इज्जत बचाने के लिए बहुत से झूठ बोलते रहते थे, क्योंकि ज़माना तो वजह मांगता है, क्योंकि लोगों को तो जवाब देना ही पड़ता है। गर्मियों का मौसम आ रहा था और मेरी सास ने सबके कमरे में एसी लगवा दिए थे और सबको शॉपिंग करने के लिए पैसे भी दिए थे। लेकिन जब मेरी सास ने मुझे पैसे दिए तो मैंने कहा, मुझे पैसे नहीं चाहिए, अभी अभी तो मेरी शादी हुई है, मेरे पास पहनने के लिए बहुत सारे कपड़े हैं। मेरी जेठानी ने कहा, फिर तुम्हारे हिस्से के पैसे भी मुझे दे दो, क्योंकि हमारी शादी को तो बहुत टाइम हो गया है और हमारे पास इतने ज्यादा कपड़े पहनने के लिए नहीं है जितने तुम्हारे पास है। यह बात कहकर वह जोर जोर से हंसने लगी। मेरी सास ने मेरी जेठानी से कहा, कोई बात नहीं, तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, ये मानवी के पैसे हैं, जब इसको चाहिए होंगे वह मुझसे ले लेगी, मैं इन पैसों को अपने पास रख लेती हूं। इस बात पर मेरी जेठानी ने कहा, आपके पास तो बहुत कुछ पड़ा हुआ है, लेकिन पता नहीं हमें कुछ मिलेगा भी या नहीं। इतना कहकर वह अपने कमरे में चली गई थी। मेरी तीनों जेठानियां मेरी सास को किसी न किसी बात पर ताने मारती रहती थीं। मैंने अपनी सास से कहा, आप क्यों इन सब लोगों की बातें सुनती रहती हो? आप इस घर की बड़ी हो और इन लोगों को जवाब क्यों नहीं देती? उन्होंने कहा, मुझे जवाब देने की आदत नहीं है, मैं सब कुछ खामोशी से सहन करती रहती हूं। इन सब की खुशकिस्मती समझो या मेरी बदकिस्मती कि तुम्हारा ससुर उनकी शादियों से पहले ही इस दुनिया से चला गया, नहीं तो आज इन लोगों की मेरे सामने बोलने की हिम्मत भी नहीं होती और तुम्हारे ससुर इन लोगों को अच्छी तरह से ठीक कर देते। वो बहुत ही ज्यादा कड़क इंसान थे। बस वह इस दुनिया से जल्दी चले गए। सारी जिंदगी उन्होंने पैसे कमाए, जब घर बैठने का वक्त आया तो सुख नहीं उठा सके। तभी तो यह बच्चे इस कदर बिगड़े हुए हैं। अब मेरी बात भी नहीं सुनते, इसलिए मैं इनके मैटर में कभी नहीं बोलती। लेकिन एक बात यह है कि मेरी तीनों जेठानियों के पास अभी तक कोई औलाद नहीं थी। उनकी शादी मेरी शादी से काफ़ी सालों पहले हो चुकी थी। मैं अपने पति से छुपाकर अपनी सास की सेवा करती थी और उनके कमरे में उनसे बातें करने के लिए आया करती थी। कहीं मेरे पति को पता न चल जाए। लेकिन एक दिन वह अचानक घर पर आ गए। तब मैं अपनी सास के कमरे में मौजूद थी और उनके पैर दबा रही थी। मेरी सास ने मुझे कहा कि तुम फौरन अपने कमरे में चली जाओ, वरना तुम्हारा पति आते ही तुम्हें बुरी तरह से डांटेगा। मैं सोच रही थी, डांट तो मुझे जरूर पड़ेगी। जैसे ही मैं अपने कमरे में गई तो मेरे पति ने कहा, जितनी चालक तुम हो उतनी चालक तुम लगती नहीं हो, लेकिन तुम बहुत ज्यादा चालाक हो। मैंने कहा, तुम्हारा क्या मतलब है? तो मेरे पति ने कहा कि तुम मेरी मां की सेवा इसीलिए कर रही हो क्योंकि तुम्हें भी पता चल गया है सारी संपत्ति मेरी मां के ही नाम है और वह जल्दी ही अपनी वसीयत लिखने जा रही है। इस बात पर मैंने अपने पति से कहा, ऐसी कोई बात नहीं है, आपको गलतफहमी हो रही है। मैं उनकी सेवा सिर्फ इसलिए करती हूं क्योंकि उन्होंने हम पर बहुत बड़ा एहसान किया है। मेरे पति ने कहा, इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है। इस बात पर मैंने राहत की सांस ली कि चलो, मेरे पति ने कोई तो अच्छी बात कही थी कि इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। मेरा पति इस बात को मानता है, मुझे हर बात के लिए ही कसूरवार ठहराया जाएगा। मेरी बहन की ना तो कोई कॉल आई थी और नहीं उसके बारे में हमें कोई खबर मिली थी और उसने हमसे बात करने की कोई कोशिश भी नहीं की थी। यही सब सोच सोचकर मुझे रोना आ गया था। वो ऐसी लौट कर गई थी कि दोबारा वापस ही नहीं आई। एक दिन मेरे बड़े जेठ के कमरे से लड़ाई की आवाजें आ रही थी, यहां तक कि मेरे पति की आंख भी खुल गई थी। उन्होंने कहा कि यह सब तो यहां पर रोज का काम है। अगले दिन चारों भाई बहन बैठे थे और मुझे सब लोगों के लिए जूस बनाने के लिए कहा था,
मैं सब लोगों के लिए जूस लेकर आ गई थी। मैंने सुन के वह सब वसीयत के बारे में बात कर रहे थे। रात के टाइम पर वह लोग मेरी सास के कमरे में चले गए थे और उनसे किसी बात पर पूरी तरह से बहस कर रहे थे। ऐसे लगता था जैसे वह लोग अपनी मां को मार देंगे। मेरी सास ने कहा कि मैं मर तो नहीं रही जो तुम लोगों को वसीयत लिखवाने की इतनी जल्दी आ रही है। तुम लोगों को शर्म नहीं आती इस तरह की बात करते हुए? सब कुछ तुम लोगों का ही तो है। मेरे तीनों जेठ और उनकी पत्नियों का मेरी सास से यही कहना था कि अपने जीते जी आप हमें हमारा हिस्सा लिखकर दे दो, नहीं तो बाद में बहुत परेशानियां होगी। फिर अभी तो आपके साइन करने से सब कुछ ठीक हो जाएगा, बाद में सब भाई आपस में बुरी तरह से लड़ेंगे और बहुत सारी परेशानियां खड़ी हो जाएंगी। अगर हमारे पिता जिंदा होते तो अब तक ये सब कुछ कर चुके होते। मेरी सास ने कहा, पिताजी होते तो तुम सब लोगों के मुंह पर थप्पड़ मार देते कि तुम लोगों की मां जिंदा है और तुम लोगों को वसीयत की पड़ी है। मैं सारा घर चला रही हूं, तुम लोगों के अच्छे बुरे सारे खर्च उठती हूं। घर में राशन भी मेरे पैसों से ही आता है। तुम लोगों ने कभी एक पैसा घर में खर्च नहीं किया है। हर वक्त तुम लोग अपनी फैमिली पर ही खर्च करते हो, कभी किसी ने मेरा भी ख्याल नहीं किया। और मैं हूं कि हमेशा तुम लोगों का ही ख्याल करती हूं। फिर भी तुम लोग आज मेरे सामने खड़े होकर मुझसे इस तरह की बातें कर रहे हो। पहले तो 30-40 हजार में घर का खर्च चलता था, अब तो लगभग 1 लाख से ज्यादा खर्च करने पर भी घर का खर्चा नहीं चलता। मेरी सास बहुत पढ़ी लिखी औरत थी और वह अच्छी सोच रखती थी। उन्होंने अपने बेटों से सीधी बात कर दी। उनकी बात सुनकर उनके बेटे खामोश हो गए थे। मैं इस मैटर में बोलने लगी तो मेरे पति ने कहा, तुम्हें ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। मेरे पति कहने लगे, भाभियों को देखो, हर बात में अपने पति का साथ देती है और तुम मेरी मां की नौकरानी बनकर रह गई हो। ऐसा लगता है शायद तुम्हारी बहन तुमसे ज्यादा समझदार होगी। तुमसे शादी करने से अच्छा था कि मैं तुम्हारी बहन से ही शादी कर लेता। हम दोनों पति पत्नी इसी बात को लेकर खूब बहस कर रहे थे और बस यह छोटी सी लड़ाई बहुत ज्यादा बड़ी बन गई थी। उन लोगों ने जबरदस्ती अपनी मां को इंसल्ट करना शुरू कर दिया था ताकि वह तंग आकर खुद ही अपनी जायदाद अपने बेटों के नाम कर दे। घर में हर रोज लड़ाई झगड़ा होने लगे थे। मेरी सास ने कहा, जब तक मैं जिंदा रहूं तब तक ऐसा नहीं होगा। मैं अपने जीते जी तुम लोगों के नाम कुछ भी नहीं करूंगी। घर में पड़ी परेशानी वाला माहौल हो गया था। मैं भी परेशान रहने लगी थी और मेरी सास भी परेशान थी। मेरी सास ने कहा कि मेरा दिल कर रहा है कि मैं अपने बेटों को कुछ न दूं, क्योंकि यह लोग किसी चीज के भी काबिल नहीं थे। मेरी सास ने अपने बेटों से कहा कि मेरे पति ने यह सब कुछ बनाया है, तुम लोगों ने नहीं बनाया। तुम लोगों को घर मिल रहा है, खाना मिल रहा है, यही तुम लोगों के लिए काफी है। इसी में तुम लोगों को खुश हो जाना चाहिए। मेरी सास ने अपने बेटों से यहां तक भी कह दिया था, दिल तो करता है कि मैं अपनी सारी जायदाद गरीबों को दान कर दूं और सुकून से मर जाऊं। मेरी सास बहुत ज्यादा परेशान रहती थी कि इंसान अपनी औलाद के लिए कितनी परेशानियां खेलता है और अपने बच्चों को कितनी तकलीफ से पैदा करता है। इसके बाद भी तकलीफ है, जब तक जिंदा रहता है बच्चों के बारे में सोचता रहता है। मेरी सास ने कहा, मैं 4 बेटों की मां हूं, लेकिन आज मुझे इस बात पर बहुत शर्मिंदगी हो रही है। मेरा एक भी बेटा ऐसा नहीं है जिसने कभी मेरा ख्याल किया हो। उधर मेरी सास के बेटों ने प्लान बना लिया था कि प्रॉपर्टी के पेपर बनवा लेते हैं और इस पर मां के साइन के बजाय उनका अंगूठा लगवा लेते हैं। वो लोग धोखाधड़ी से यह काम करना चाहते थे। उन्होंने सोचा कि उनकी मां को पता भी नहीं चलेगा, जबरदस्ती अंगूठा ले लेंगे। लेकिन यह बात मेरी सास ने सुन ली थी और अपने बेटों की बहुत सारी बातें भी सुनी थीं, यहां तक कि वह रो रो कर बेहोश हो गई थी। उन्हें अपने बेटों से इतनी भी ज्यादा बुरी उम्मीद नहीं थी। उनके बेटे हद से ज्यादा गिर गए थे। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता था, मेरे बेटे इस हद तक गिर गए हैं कि अब उन्होंने हद ही पार कर दी है। उनकी पत्नियां दिन रात अपने पतियों के दिमाग खराब करती रहती है और मेरा पति भी अपनी भाभी की ही बात सुनता था। मेरी सास ने कभी किसी बहू के साथ कोई बदतमीजी या बुरा सुलूक नहीं किया था, कभी उनसे बदतमीजी से बात तक नहीं की थी। फिर भी वह सब उनकी दुश्मन बनी हुई थी। यह सोचकर मुझे बहुत बुरा लगता था। एक रात हमारे घर में बहुत ज्यादा झगड़ा हो गया था। सब लोगों ने अपनी हद पार कर दी थी। आज 4 बेटों ने अपनी मां पर हाथ तक उठा लिया था। ये देखकर मेरी तो आंखों में आंसू आ गए थे। मेरी सास की तबीयत बहुत खराब हो गई थी। मैं उनकी तबीयत का पता करने के लिए गई। उन्होंने अपने कमरे के दरवाजे को अंदर से लॉक कर लिया था।
मैंने सोचा, शायद वह बहुत परेशान है। मैंने उनको तंग करना ठीक नहीं समझा था। उसके बाद मैं भी अपने कमरे में जाकर सो गई थी। मेरी सास को पता चला था कि उनके बेटे इस हद तक गिर चुके हैं। वह बहुत ज्यादा उदास रहने लगी थी। मेरी सास मेरे अलावा किसी पर भी भरोसा नहीं करती थी, क्योंकि उनके अपने बच्चे ही उनकी जान के दुश्मन बने हुए थे। एक दिन मेरे पति ने कहा, मेरी माँ तुम पर बहुत भरोसा करती है। हमारे हाथ से तो कभी वह एक गिलास पानी लेकर भी नहीं पीती। तुम उनको चाय में मिलाकर बेहोशी की दवाई दे दो ताकि हम उनका अंगूठा लगवा ले। मैंने कहा, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूंगी। मेरी सास मेरी माँ सम्मान है और मैं अपनी सास के साथ गलत नहीं कर सकती। मेरे पति ने कहा कि इसमें तुम्हारा ही फायदा है। मेरे पास जितनी भी प्रॉपर्टी आएगी तो तुम्हें भी मिलेगी। तुम मेरी भाभियों की तरफ देखो, वह कितनी समझदार है। एक मेरी ही किस्मत फूट गई है जो मैंने तुमसे शादी कर ली और तुम मुझे मिल गई हो। बस करो यह दिखावा। यह दिखावा करके तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। वो तुम्हारी सास है और सास बहू में कभी कोई दोस्ती नहीं हो सकती। मेरे पति ने मुझे पहले बहुत प्यार से समझाया। मैंने साफ इनकार कर दिया था। फिर उसने मुझे काफी सारी बातें सुनना शुरू कर दी और मुझे खूब झगड़ा करने लगा कि मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। मैंने कहा, तुम जैसे इंसान के साथ में रहना भी नहीं चाहती, इससे अच्छा है कि तुम मुझे तलाक ही दे दो। जो इंसान अपनी माँ के साथ धोखा करने को तैयार है, कल को अपनी पत्नी को भी बेच देगा। इस बात पर मेरे पति ने मेरे मुंह पर जोरदार थप्पड़ मार दिया। मेरी सास ने मेरे चेहरे पर थप्पड़ का निशान देख लिया। उन्होंने मुझसे पूछा, तुम्हारे चेहरे पर क्या हुआ है? मैंने कहा, मैं सीढ़ियों से गिर गई थी, इसीलिए चोट लग गई। मेरी सास कहने लगी, बेटी मैं बूढ़ी हो चुकी हूं। मुझे पता है तुम गिरी नहीं हो, बल्कि तुम्हारे पति ने तुम पर हाथ उठाया है। मैं सच कह रही हूं ना? तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो। अब साफ साफ बता दो क्या बात है। मैंने उनको सच बात तो नहीं बताई थी, क्योंकि मैं उनको और ज्यादा परेशान नहीं करना चाहती थी, लेकिन शायद वो सारी बात समझ रही थी। मुझे देखते ही उनकी आंखें भर आई थीं और वह रोने लगी थी। इसी तरह से दिन गुजरते चले जा रहे थे। एक दिन ना जाने क्या हुआ, मुझे रात को टाइम से पहले ही नींद आ गई थी, लेकिन लगभग रात के 2 बजे अचानक मेरी सास के चिल्लाने की आवाज आने पर मेरी आंख खुल गई। मैं उनके कमरे की तरफ भागी। जैसे ही मैं अपनी सास के कमरे में गई, मैंने देखा मेरी सास के चारों बेटे और उनकी पत्नियां वहीं पर खड़ी हुई थीं। मैं हैरान थी कि अब न जाने क्या हो रहा है। सामने का नज़ारा देखा तो मैं समझ गई थी, और यह देखकर मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा था। मुझे रह रहकर रोना आ रहा था। मैं बुरी तरह से रो रही थी, क्योंकि वह सब लोग अपने प्लान में कामयाब हो गए थे। उन्होंने अपनी माँ से प्रॉपर्टी के पेपर्स पर साइन करवा लिए थे और अपनी माँ के हाथ तोड़कर घर से धक्के देकर बाहर निकाल दिया था। सुबह के 6 बज गए थे। मेरी सास घर में नहीं थी। घर के आंगन में उनका घसीटने के निशान फर्श पर साफ दिखाई दे रहे थे। चारों भाइयों ने अपनी माँ के साथ बहुत बुरा किया था और वह सब बहुत खुश नजर आ रहे थे। उनके हाथ में प्रॉपर्टी के कागज आ गए थे। जब मैं उन लोगों से कहा कि आपने अपनी माँ के साथ बहुत बुरा किया है, भगवान कभी आप लोगों को माफ नहीं करेगा। यह सुनकर मेरे बड़े जेठ ने मेरे पति को कहा कि अब तुम्हारे पास बहुत दौलत आ गई है, इसीलिए इस जैसी तुम्हें कई लड़कियां मिल जाएगी। मैं तो कहता हूं कि अभी इस धक्के देकर अपने घर से निकाल दो, नहीं तो कल को यह बात ये सबको बता देगी और हम लोग फंस जाएंगे। मैं उन लोगों से कहना तो बहुत कुछ चाहती थी, लेकिन इस टाइम मेरे दिमाग में यही बात चल रही थी कि ना जाने मेरी सास कहाँ है। मैं जाकर अपनी सास की मदद करूं, जिनके साथ इन सब लोगों ने बहुत बुरा किया था। सारी प्रॉपर्टी अपने नाम करवाने के बाद उन्हें घर से बाहर फेंक दिया था। मैं फौरन घर से बाहर निकलकर जाने लगी थी। जाने से पहले मैंने उन सब लोगों से इतना जरूर कहा था, तुम लोगों ने जो पाप अपनी माँ के साथ किया है, उसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी। एक माँ की बद्दुआ तुम लोगों को जीने नहीं देगी। उन्होंने मुझसे कहा, तुम अपनी आंखें खोलकर देखो, हमारे हाथ में प्रॉपर्टी के पेपर्स आ गए हैं। हमें सजा नहीं मिल सकती, बल्कि हमारे तो अच्छे दिन आने वाले हैं। मेरे पति ने कहा, आज के बाद यहां आने की कोई जरूरत नहीं है। मैं तलाक के पेपर्स तुम्हारे घर भिजवा दूंगा और तुम्हारे परिवार वालों को बदनाम कर दूंगा। यह बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैं फौरन उस घर से बाहर निकलकर आ गई और अपनी सास को तलाश करने लगी। लेकिन जैसे ही मैंने घर से बाहर कदम रखा, मैंने अपने दोनों कानों पर हाथ रख लिया,
क्योंकि हमारे घर में अचानक ही ब्लास्ट हो गया था। शायद हमारे घर में सिलेंडर फट गया था। घर में बुरी तरह से आग लग गई थी और वहां पर बहुत ज्यादा लोगों की भीड़ जमा हो गई थी। फायर ब्रिगेड को भी बुलाया गया था। घर बुरी तरह से जलकर राख हो गया था। मैंने इतनी खतरनाक आग पहले कभी नहीं देखी थी। यहां तक कि मैं काफी दूर चली गई थी। थोड़ी देर बाद इतना जोरदार धमाका हमारे घर पर हुआ था कि मैंने अपने कानों को बंद कर लिया था। इस हादसे की वजह से बहुत सारे घरों पर भी असर हुआ था, लेकिन मेरी ससुराल का घर पूरी तरह से बर्बाद हो गया था। जब मैंने यह सब कुछ देखा तो मैं हैरान रह गई थी। उसके बाद मेरी नज़र आसमान की तरफ चली गई थी कि क्या ये इन लोगों को सज़ा मिली थी, क्योंकि घर को देखकर तो ऐसा ही लग रहा था कि कोई भी जिंदा नहीं बचा होगा। शायद मेरी जिंदगी लिखी हुई थी। तभी तो मैं फौरन ही उस घर से बाहर निकल आई थी। मैंने अपनी सास को तलाश कर लिया था और उनको अस्पताल में एडमिट करवा दिया था। उनका ट्रीटमेंट करवाया। कुछ दिन बाद मेरी सास का हाथ ठीक हो गया था। पता चल गया कि उनके तीनों बड़े बेटे इस दुनिया से जा चुके हैं और तीनों बहुएं भी बुरी तरह से जल गई थीं और वह भी इस दुनिया में नहीं रही। लेकिन उनका सबसे छोटा बेटा, जो मेरा पति था, उसकी हालत अभी सीरियस थी और वह अस्पताल में एडमिट था। वो जिंदा तो था, मगर कुछ बोल नहीं पा रहा था। यह खबर मैंने अपनी सास को बताई तो वह खामोश हो गई थी। ऐसा लगता था या तो वह कोमा में चली गई थी या उनको समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। लेकिन कुछ दिनों बाद खबर आई थी कि इलाज के दौरान मेरा पति भी इस दुनिया से चला गया था। अब हम सास बहू अकेले ही बचे थे। काफी दिनों के इलाज के बाद मेरी सांस बिल्कुल ठीक हो गई थी। मेरे पति की हालत बहुत ज्यादा सीरियस थी। इस वजह से डॉक्टर उन्हें बचा नहीं पाए थे। मैं अपनी सास के पास उनके दूसरे घर में रहती हूं, जो पहले उन्होंने किराए पर दिया हुआ था। मैं अपनी सास को अकेला नहीं छोड़ सकती थी। मैं अब जॉब करती हूं और अपना और अपनी सास का बहुत ख्याल रखती हूं। मेरी सास मुझे अपनी बेटियों की तरह ख्याल रखती है। उनके बेटों ने तो लालच की हद ही पार कर दी थी, लेकिन उन सब लोगों को उनके किए की सजा मिल गई थी। भगवान ने उनको दुनिया में ही सजा दे दी थी। और इस हादसे के बाद काफी लोगों को यह बात पता चल गई थी कि किसी माँ का दिल दुखाने की बहुत बड़ी सजा होती है। इसीलिए कभी भी अपनी माँ का दिल नहीं दुखाना चाहिए। एक माँ ही होती है जो हम लोगों की अच्छी बुरी परेशानी को समझ जाती है। बुढ़ापे में अगर हम अपने माता पिता का सहारा नहीं बनते तो यह हमारी सबसे बड़ी गलती है। माँ बाप को नाराज करने वाला कभी खुश नहीं रहता और उस इंसान से भगवान भी नाराज हो जाते हैं। मैं जॉब करती हूँ और अपनी सास का खर्चा खुद उठाती हूँ। हम सास बहू इज्जत की जिंदगी जी रहे हैं